कश्मीर के दो नौजवानों ने एक ऐसा पोर्टेबल वेंटिलेटर बना दिया है जिसके फीचर्स कमाल के हैं। लोग इन दो स्टूडेंट्स का कारनामा देखकर हैरान हैं और खूब तारीफ कर रहे हैं। कश्मीर के इन दो नौजवानों ने यह कारनामा कर दिखाया है। सिर्फ 5,000 रुपए की लागत से स्क्रैप के जरिए एक ऐसा वेंटिलेटर तैयार किया है जिसकी तमाम सरगर्मियों को डॉक्टर्स अपने फोन पर भी ऐप के जरिए देख सकते हैं। जहां कोरोना ने दुनिया भर में कहर बरपाया है, वहीं इससे निपटने के लिए भी कई लोग तकनीक भी मुसलसल इजाद कर रहे हैं। ऐसा ही एक मामला श्रीनगर के बुजपोरा इलाके का है, जहां दो इंजीनियर्स साजिद और जहांगीर ने कम कीमत वाला वेंटिलेटर बनाया। ये वेंटिलेटर न सिर्फ कोविड पॉजिटिव मरीजों को ऑक्सीजन सप्लाई करेगा, बल्कि रिमोट एक्सेस के जरिए ECG, दर्जा हरारत और ऑक्सीजन सैचुरेशन की निगरानी करने में भी मदद करेगा। दरअसल ये वेंटिलेटर इंटरनेट से जुड़ा है। इससे डॉक्टर मरीज पर मोबाइल ऐप के जरिए निगरानी रख सकते हैं। जहांगीर अहमद कहते हैं कि कश्मीर में कोविड वेव के दौरान बहुत से लोगों को वेंटिलेटर की कमी की वजह से जान गंवानी पड़ी थी। इसी को जहन में रखते हुए उन्होंने इस तरह का वेंटिलेटर डिजाइन किया। हमें इसको फर्दर सजेशंस मॉडिफिकेशंस लाने में मदद मिले ताकि ये हमें हमारी सोसाइटी और हमारे मुल्क को एक मार्केटेबल प्रोडक्ट आए और हमारी जो इस वक्त कोविड पेंडेमिक है या इसके अलावा जो भी इसके थ्रू हमें सहायता मिलेगी वो हम करना चाहते हैं। साजिद नूर कहते हैं कि उन्होंने वेंटिलेटर को बनाने में स्क्रैप का इस्तेमाल ज्यादा किया है। रिपोर्ट जी मीडिया।